जानवरों के फनी कानम में देखने के लिए तैयार हो जाओ। नंबर 5, ये बिल्ली मछली चुरा रही होती है तभी। अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। नंबर 4, और हमारे बंदर साहब गुब्बारा फुलाते हुए, फुला फुला जोर से फुला भाई। नंबर 3, ये बंदर का बच्चा दीदी का मोबाइल चुरा लेता है। देख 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 तेरा बेटा देख, ऐसा नहीं करते बेटा, लो बहन। नंबर 2, अंकल अंकल ये क्या है? अबे साले। नंबर 1, भाई भाई तेरी गर्लफ्रेंड का नाम क्या है? जाके पूछ ले जा। ऐसी ही फनी वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर कर देना।